इतने सारे बेबी फिशेस जिनके लिए ये घर छोटा पड़ रहा है, इसलिए मैंने ले लिया एक टैंक जिसमें ऐड किया कुछ रॉक्स और खेलने कूदने के लिए ये मॉस से भरा हुआ ड्रिफ्टवुड्स। फिर सीजन पानी ऐड करने के बाद लगाया ये मिनी हीटर जो इन्हें देगा ठंडी में भी गर्मी का एहसास। ये बेबी सभी बड़े हो रहे हैं इसलिए बहुत सारा प्लांट्स ताकि वेस्ट न्यूट्रिएंट्स एब्सॉर्ब हो सके। और पुराना फिल्टर ऐड करने के बाद अब बारी है इन्हें पकड़ के एक्लिवेशन में डालने का। और 20 मिनट होते ही मैंने इनको रिलीज कर दिया। अब देखते हैं ये कितने बड़े हुए हैं। सभी फिशेस